भक्ति भारत में आपका स्वागत है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और ऐसे और भी भक्ति वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें। आरती श्री भैरव जी की। सुनो जी भैरव लाडले, कर जोड़ विनती करूं, कृपा तुम्हारी चाहिए, मैं ध्यान तुम्हारा ही धरूं। मैं चरण छूता आपके, अर्जी मेरी सुन लीजिए। मैं हूँ मति की मन, मेरी कुछ सहायता तो कीजिए। महिमा तुम्हारी बहुत सी, कुछ थोड़ी सी वर्णन करूं। सुनो जी भैरव लाडले, करते सवारी स्वान की, चारों दिशाओं में राज्य है। जितने भूत और प्रेत सब आपके ही सरताज है। हथियार है जो आपके, उसका क्या वर्णन करूं। सुनो जी भैरव लाडले, माता जी के सामने तुम नृत्य करते भी सदा, गागा के गुण अनुवाद से उनको रिझाते हो सदा। एक सांकली है आपकी, तारीफ उसकी क्या करूं। सुनो जी भैरव लाडले, बहुत सी महिमा तुम्हारी, मेहंदीपुर सरनाम है। आते जगत के यात्री, बजरंग का स्थान है। श्री प्रेत राज सरकार के, मैं शीश चरणों में धरूं। सुनो जी भैरव लाडले, निज दिन तुम्हारे खेल से माता जी खुश होती रहे। सिर पर तुम्हारे हाथ रख आशीर्वाद देती रहे। कर जोड़ कर विनती करूं, अरुशीष चरणों में धरूं। सुनो जी भैरव लाडले। श्री भैरव चालीसा। श्री भैरव संकट हरण, मंगल करन कृपालु, करहो दया निज दास पे, निश दिन दीन दयालु। जय डमरूधर नयन विशाला, श्याम वर्ण वपु महाकराला। जय त्रिशूलधर जय डमरूधर, काशी कोतवाल संकट हर। जय गिरिजासुत परम कृपाला, संकट हरण हरहु ब्रह्म जाला। जयति बटुक भैरव भयहारी, जयति काल भैरव भलधारी। अष्ट रूप तुम्हरे सब गाय, सकल एक ते एक सिवाय। शिव रूप शिव के अनुगामी, गणाधीश तुम सबके स्वामी। जटा जूट पर मुकुट सुहावई, बाल चंद्र अति शोभा पावई। कटी कर घनी घुंघरू बाजई, दर्शन करत सकल भय भाजई। कर त्रिशूल डमरू अति सुंदर, मोर पंख का चवर मनोहर। खप्पर खड़ग लिए बलवाना, रूप चतुर्भुज नाथ बखाना। वाहन श्वान सदा सुख राशि, तुम अनंत प्रभु तुम अविनाशी। जय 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 भैरव भय भंजन, जय कृपालु भक्तन मन